शिपा चॅरिटेबल ट्रस्टचा पंधरावा वर्धापन दिन दाभोळमध्ये उत्साहामध्ये संपन्न झाला गरीबांना मदत करणारी शिपा ट्रस्टची ओळख आहे शिपा चॅरिटेबल ट्रस्टचा पंधरावा वर्धापन वार्षिक कार्यक्रम वनकर मोहल्ला दाबोळ येथे आयोजित करण्यात आला होता शिपा ट्रस्टच्या कार्यक्रमाला प्रमुख पाहुणे मुक्ती आलम डबीर आणि सोबतच अब्दुल रहूब खतीफ हे देखील उपस्थित होते कार्यक्रमाची सुरुवात दुवा पठण करून करण्यात आली ट्रस्टचे अध्यक्ष निसार पलनाईक यांनी दोन हजार आठ ते दोन हजार चोवीस पर्यंतच्या ट्रस्टच्या कामाची माहिती दिली आर्थिक शैक्षणिक मदत आणि सोबतच वैद्यकीय मदत या ट्रस्टच्या माध्यमातून केली जाते चिपळूण महाड खेडचा महापूर असो किंवा कोरोना काळात या ट्रस्टनं अनेकांना मदत केली यापुढेही मदत करत राहणार असं ट्रस्टचे अध्यक्ष यांनी सांगितलंय गावातील आणि सोबतच आजूबाजूच्या परिसरातील गरीब नागरिकांना शिपा ट्रस्ट नेहमीच मदतीचा हात देत असते अब्दुल रहूब खतीब यांनी व्यावसायिक मार्गदर्शन केलं उपस्थित अनेक मान्यवरांनी आपली मनोगत सादर केली या कार्यक्रमाला सर हारुन नाकवा नवाज बालाभाई शकिल चेलकर शिपा चॅरिटेबल ट्रस्ट शाखा दाबोळचे अध्यक्ष निसार पलनाईक सेक्रेटरी तनवीर सय्यद ट्रस्टी कबीर मणियार आणि सोबतच ट्रस्टचे सदस्य आणि पंचक्रोशीतील अनेक नागरिक यावेळी उपस्थित होते शिफा चॅरिटेबल ट्रस्टचा आजचा पंधरावा वर्धापन दिवस आहे हे सर्वांना माहिती आहे पण त्याचा प्रवास चांगला चांगला आहे आणि काल का क का, कधी का, कधी काय टंचाईने टंचाई पण आलेली आहे आमच्या आमच्यातला आणि हे आमचा जे ट्रस्ट आहे तो एक यंग जनरेशन त्याच्यातला सर्व ॲड झालेले आहेत आणि त्याच्यावरती नंतर मार्गदर्शक जे आहेत ते जरा वयस्कर त्याच्यातला होते आणि आमचा जे त्याचा उद्देश जो होता ट्रस्टचा उद्देश तो म्हणजे आम्ही एकत्र येऊन सर्व काम करायचं आहे किंवा शैक्षणिक वैद्यक आणि ह्याच्यातला आणखी सोशल ॲक्टिव्हिटीज आम्ही करायची हे आम्ही ठरवलेलं आहे आणि त्या त्यावेळी तो ट्रस्ट आम्ही ओपन केलेला आहे त्याविषयी आम्ही सर्वांना पंचक्रोशी दाभोल या लोकांनासुद्धा कलवून ह्या आज, आज, ह्याच्या ह्याच्यामधून ह्यांनी बराचसा फायदा घेतलेला आहे आणि आता आताही घेत आहेत आमच्या ट्रकच्या माध्यमातून शैक्षणिक मदत केली जाते वैदिक मदत केली जाते गोरगरिबांना पंचकृषेला पूर्णपणे पंचकृषेला आम्ही मदत आहे आणि त्याचे जे पण प्रश्न आहे ते सोळा सोहळाचा आम्ही प्रयत्न करत आहोत आमचे उपक्रम असे की कुदरत म्हणजे नैसर्गिक जे, जे काय प्रॉब्लेम्स येतात आहेत नैसर्गिक आपत्ती येते त्याच्यातला आमची ट्रस्ट पूर्ण ह्या नेशनच्या सोबत या गावाच्या सोबत उभे आहे आणि शैक्षणिक जे मुलं जे शिकायला मागतात आहेत त्याच्यामागे आम्ही सतत उभे आहो आणि मेडिकलमध्ये जे जे त्यांना प्रॉब्लेम्स येतात मेडिकल जे डायबिटीज जसं की प्रेशर्स हार्ट हे पे ह्या पेशंटला जे मेडिसिन जी पुरवले जाते तो जो गरीबाइगा करू शकत नहीं तस्ट पहुँचती अन्न तेजी जे गर रीत सर फॉर्म वगैरह भरने वगैरह एक सर्व कर पद्धति ने एक व्यवस्थित पद्धति ने पुरठा करते आहोत्त एक कुछ एक कोई भी तंजीम चलाने के लिए सबसे बड़ा जो मसला होता है तंजीम में लोग जो जुड़ते हैं कुछ खिदमत की नीयत से जुड़ते हैं तो खिदमत की नीयत से जुड़ने का मतलब सिर्फ ये मेडिएटर होते हैं एक अमीर और गरीब बीच के बीच का एक जो मेडिएटर होता है वो काम करता है ट्रस्ट एन जो शिफा चैरिटेबल ट्रस्ट करता है तो इसमें सबसे बड़ी जो अड़चन जो आती है वो होती है पैसे की तो ऐसे कई बार ऐसा हुआ है कि हमको जितनी ज़रूरतमंद को ज़रूरत पूरी कर सके ऐसे तो हम लोग उसके लिए बहुत सी कोशिशें भी करते हैं और ऐसे जब हालात आते हैं तो हमारे कुछ मम्बरान भी इससे दिलजार हो जाते हैं थोड़े से नर्वस होते हैं नाराज़ होते हैं लेकिन उसके बावजूद भी हमारे नौजवान साथ में जुड़े हुए उनकी हिम्मत से हम लोग कोशिश करते हैं कि इनको जुड़े रहे और जो काम हम लोगों ने लिए हैं तो उसको किसी तरह से पूरा करने की कोशिश करते हैं उसे पिछले पंद्रह सालों से बहुत सारे अड़चने भी आए बहुत सारी कठिनाइयाँ भी आई लेकिन उसको पार करते हुए आज हमारे इस पंद्रह सालाना जो हमारा इजलास था फिफ्टीन ए जी एम था एनुअल जनरल मीटिंग उसमें हम लोगों ने बहुत सारी बातें मीटिंग में भी जिक्र किया है जिसका कि किस किस तरीके से हमने उसको सॉल्व किया और हम आगे के लिए भी बहुत कुछ अजम रखते हैं जिस तरह के हमारे गांव में जो ज़रूरतमंद है हमारे या हमारे अफ्तराफ के तकरीबन पंद्रह गांव जहां पर शिफा चैरिटेबल ट्रस्ट कार्यरत है काम करता है तो उस गांव में जो ज़रूरतमंद है जिनको हम लोग सालाना ज़कवा़त के तौर पर रमजान महीने में जैसी जो मदद देते हैं साथ ही साथ जो ज़रूरत के मुताबिक उनकी जो हम पूरी कर सकते उतनी कोशिश करते हैं तो हम लोगों ने इस साल इस आज़म किया है कि उन ज़रूरतमंदों को ख़ुद के पैरों पर खड़ा करने की कोशिश करने का आजम किया इस साल इन तो जैसे छोटे छोटे कारोबार उनको देना है कि लेडीज जो है सिलाई मशीन जानती है तो उनको सिलाई मशीन का प्रोवाइड करना या कोई छोटा कारोबार करना चाहता है कोई मसाले का करना चाहता है अचार पपड़ तो इस सिलसिले में हम लोग की भी कोशिश है शाला आने वाले दिनों में इस पर हम लोग काम कर रहे हैं ट्रस्ट दाभोल ये तारुफ का मोहताज नहीं कोकन ख़ते कोकन में इस कदर मशहूर है कि शिफा चैरिटेबल ट्रस्ट का नाम लेते हुए दाभोल का याद आता है और लोग ये जानते हैं कि हर खत्े खत में बग़ैर किसी मजहब व मिलत की परवाह किए बग़ैर ये काम करता है और सबसे बड़ा जो काम ये है कि लोगों को अपने पैरों पे खड़ा करना मैं जब से हम अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाँच साल साल से हूँ और जो भी इसके मेंबरान हैं बग़ैर किसी लालच के बग़ैर किसी इस इरादे से काम करते कि इसका जो बदला देने वाला सिर्फ अल्लाह की जात है इसलिए एजुकेशनल फील्ड में इन्होंने जो काम किया है वो कार नुमाया है और उसका कोई बदल नहीं उसके अलावा जो अद्वियात का मामला है वो भी हमेशा लोगों को जो भी ज़रूरतमंद वहाँ तक पहुँचाते हैं अनाज का मसला है वो भी लोगों तक पहुँचाया जाता है उसके अलावा मजहुब मिलत में इस जो लोगों के अंदर हम आहंगी आए इसके लिए जो ये काम करती है यह ट्रस्ट ये वाकई तारीख़ का ये अनोखा हिस्सा है और जो नाकबिल फरामोश है तो मैं यही कहूँगा कि जो भी लोग हैं इस ट्रस्ट को मज़बूत करें इसकी ताउन जारी और सारी रखें इन शह यह ट्रस्ट ये कोकन खिते कोकन से निकल कर मुझे यकीन है कि आलमी सतह तक पहुँचेगी जजाक कहीं का दुकान नजर आए तो नौजवान साथी फिर से बारेकूम चैरिटेबल ट्रस्ट मुसल कुछ न कुछ काम कर रहा है आप मुबारकबाद हकदार है लिहाजा अल्लाह तला से और दुआ सब हम करे के आपके तो ऐसे ही कार्य उम्मत मुसलमान के तरक्की व बका के लिए काम होते हैं आमिर एग्जाम मेडिकल के लिए एमबीडीएस बीडीएस, डी एस ग्रेजुएशन नर्सिंग ये कुल मिलाकर हमारे हिंदुस्तान में जगह होती है दो लाख दो लाख इस साल फॉर्म आए हैं पच्चीस लाख अखबार में पढ़ा होगा चंद रोज कब्जू राजस्थान के कोटा शहर में सुसाइड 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 खुदकुशिया हो रही है स्प्रेस एडमिनिस्ट्रेशन ने ऑर्डर निकाला कि प्राइवेट क्लासेस दो महीने के लिए बंद अला जानिए, वोकेशनल गाइडेंस से कर दो कहू जो है ना बेजा जो है ना ख्वाहिशन चाहिए मेरी गरीबी थी मैं डॉक्टर नहीं बन सका तुझे डॉक्टर बनना ही पड़ेगा ये हो नहीं सकता ये हो नहीं सकता।, सकता उसकी भी ख्वाहिश कीजिए एक छोटा सा मैं सर बताऊ आपको साहब है कोकण कट्टा दाबोळ रत्नागिरी